तो 50,000 में वीडियो एडिटर्स के लिए वन ऑफ द बेस्ट पीसी बिल्ड है। तो हमने अपनी टीम में एक न्यू वीडियो एडिटर हायर किया था, हमें चाहिए था कि एक बेसिक 4K एडिटिंग जिसमें हो सके वैसा पीसी बन जाए। तो यहाँ पर प्रोसेसर जो हमने यूज किया वो है इंटेल i5-12400F का। मदरबोर्ड जो हमने लगाया वो है B760M का GAX वाला मदरबोर्ड, बट आप चाहे तो B760M DS3H वाला भी ले सकते हैं। रैम जो हमने लगाई वो है Corsair Vengeance की 16GB 5200 MHz वाली। SSD हमने NVMe वाली लगाई है, Crucial P3+ की जो आती है। ग्राफिक कार्ड यहाँ पर हमने कलरफुल का 3050 वाला 6GB वाला लगाया है, आप चाहे तो गीगाबाइट का RTX 3050 भी लगा सकते हैं। पावर सप्लाई यहाँ पर अपने कूलर मास्टर का 550 वॉट का लिया है। कैबिनेट हमने यहाँ पर एंड स्पोर्ट्स का लिया, काफी ज्यादा बजट में आता है। मिड टावर है, Elite 1100 इसका नाम है। बाकी यहाँ पे जो मेरे प्रोडक्ट्स की बात की, आपको सारे प्रोडक्ट्स के लिंक नीचे पिन कमेंट्स में मिल जाएंगे। बाकी अगर आपको इस पर डिटेल वीडियो चाहिए तो मैंने एक लॉन्ग फॉर्म वीडियो भी बनाया जो कि आप चैनल पर जाके देख सकते हैं।